कविता नमस्कार। मैं कुमार सौरभ आपके समक्ष पुनः उपस्थित हूँ देव नदी गंगा पर आधारित कुछ कविताएं लेकर। भारत के अध्यात्म चेतन मानस पर गंगा के कलकल प्रवाह का कैसा अक्षय संस्कार है, यह वर्णन से परे है। भारत के इस मानस पर गंगा प्राण नारी के समान बहती है और युगों युगों से यह भारत के आध्यात्मिक संस्कार का संवहन करती आई है। तो प्रस्तुत है गंगा पर कुछ कविताएं। पहली कविता है नकेनवाद के प्रवर्तकों में से एक श्री केसरी कुमार जी की कविता जेठ की गंगा से। हे तपी देश की पुण्य तापसी गंगा, हे युग युग से इस आर्य भूमि की सिद्धि छापसी गंगा, तुम इस निदाघ में आज और भी भारत के अनुरूप हुई, जब वह निदाह में लू प्रवाह में धरा तप्त विद्रूप हुई। जब नाच रहा है अनाचार का दानव भीषण नंगा, तुम आज और भी भारत के अनुरूप हुई हो गंगा। तुम एक अमर विश्वास लिए बहती हो, तुम भारत का इतिहास लिए बहती हो। तुम ओ अमरों की प्रिया विष्णुपद जन्या, तुम पार्थिव कारा में निबद्ध सी धन्या। तुम विरल नीर इस कृष शरीर पर कैसे युग का पीड़न अभिशाप पाप सहती हो। किस चिदानंद किस गुरु गंभीर आत्मा का इत वर्धमान उल्लास लिए बहती हो। तुम जेठ महीने में कैसे मधुमास लिए बहती हो, तुम किस भावी का एक अमर विश्वास लिए बहती हो। तुम इस दुरंत दुर्दिन में भी नित कलकल कलित तरंगा, तुम सच संचित साधना तपस्या भारत की हो गंगा। वह तप्त देश अभिशप्त वहाँ के वासी गंगा, तुम जिसके बनी चरण की दासी। वह सुप्त लुप्त अनुभाव प्रभाव विलासी है, रिक्त कलश सी उसकी मथुरा काशी। सुरसरी जिस पुण्य देश का अब तक तुमने मरण सुधारा, था सिद्ध लोक जिसका केवल परलोक चिंत्य अति प्यारा। उस पतित देश उस व्यथित देश को आज न नरक डराता, अथवा अपवर्ग स्वर्ग का मोहक रूप न उसे लुभाता। इसलिए कि उसका जीवन ही बन गया नरक की ज्वाला, इसलिए कि उसका जीवन ही बन गया चिता सा काला। अब मरण न जीवन के रव रव से उसे उबारो गंगा, पीछे होगा परलोक प्रथम तो लोक सुधारो गंगा। अगली कविता है श्री पाल सिंह क्षेम जी की कविता गंगे। परिवर्तित काल पटल पर अंकित करती अपना ज्योत ज्वार, गंगन स्वर में जाने कब से उद्गीत का रही गंगधार। अगजग में प्राण पुलक भरती अहरह मुद मंगल भरिता है, कैसे कह दूं इस धरणी पर मातः तू केवल सरिता है। तो उस लघु मानव की स्मृति जो वामन से कभी विराट हुआ, लघुता का अणु हो ब्रह्मांडित देवों का भी अभिराट हुआ। पाताल लोक से चल जो चिति इंद्रायण तक अतिक्रांत हुई, दानव प्रभुता को दे संयम नव मर्यादा में कांत हुई। चरणों की वह स्पर्श त्वरा सब देव प्रयास गतार्थ बने, केवल नख किरण मिले जिसको पाकर विधि एक सनाथ बने। थे ज्येष्ठ पुरातन पुरुष कमंडल का जिनको अधिभार मिला, वे सृष्टिकार थे उन्हें प्रथम संस्वर्तन का अधिकार मिला। इसलिए सहम तो सिमट गई थी विधि के कर्म कमंडल में, फिर तुझे धरा पर लाने को कुछ प्रश्न उठे थे भूतल में। तो विष्णु तत्व के नक्ष नखों में सूक्ष्म रूप मुस्काई थी, तेरी सुमंगला गुह्य शक्ति देवों ने स्वयं छिपाई थी। मानव पराक्रम तपह सार जब सत्व हेतु प्रस्फुर्त हुआ, जम्बू दीपे भारत खंडे तब एक भगीरथ मूर्त हुआ। गत पुरुषों की गतिया कृतिया जब भस्म बनी मुरझाई थी, तब एक वंशधर ने अपनी तप की बाहें फैलाई थी। बाहें जो ऊपर उठी और जिनमें प्लुत पौरुष जागा था, भूषाप शमन के हेतु जिन्होंने गंगा का जल मांगा था। वह जल जो विष्णुपदी का रस जो ब्रह्मांडिक ब्रह्मद्रव हो, जो द्रव्य और प्रतिद्रव्य बीच संघर्षण का ऊर्जा
जिसके प्रकाश रश्मियों तले क्षण क्षण सर्जन हो विप्लव हो, जिससे शापों का भस्म धुले, जिससे जन मंगल संभव हो। अगली कविता है रविंद्र भ्रमर जी की कविता मेरी गंगा। गंगा मेरे मन की सोना घाटी में बहती है, अपनी गंगा के उद्गम का उन्नत शिखर हिमालय मैं हूँ। मैं ही उसका महादेव हूँ, कंचन कलश शिवालय मैं हूँ। मेरी प्रज्ञा के सागर में उसका सुंदर नील निलय है। मेरी भव साधना में वह भागीरथी मगन रहती है। श्वासों में उसकी लय धारा, प्राणों में उसका स्पंदन है। रक्त शिराओं में उसकी चंचल लहरों का आवर्तन है। आंखों में उस गोरी की छवियों के धवल हंस उड़ते हैं। स्वर में संकीर्तन बनकर वह अपनी पुण्य कथा कहती है। गहन वासना की नीली यमुना इस धारा में खो जाती, पुण्य कामना सरस्वती इसकी लय में मुखरित हो जाती। मेरे राग विराग भाव का संगम है इसकी लहरों में। मुक्त जाह्नवी मेरे पाप पुण्य का उद्वेलन सहती है। सूर्य चंद्र के झूले हैं इसकी आस्था के अक्षय पट पर। मणिकर्णिका मसान जगाता हूं मैं बैठा इसके तट पर। इसके गहरे पानी में जीवन के इंद्रधनुष उगते हैं। मेरी गंगा मेरी माटी का कण कण सींचा करती है। गंगा मेरे मन की सोना घाटी में बहती है। विता